तो आज मैं आपको GT की सवारी खिलाने वाला हूँ भाई साहब। ये देखो GT 650 में है भाई साहब। और भाई इसके ना दोनों ही एग्जॉस्ट चेंज करा रखे भाई दोनों। ये देखो आप भाई, इसकी आवाज़ इतनी, इसकी साउंड इतनी खतरनाक हो रही ना भाई। मैं आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ भाई। अभी इसकी साउंड सुनना आप, कितनी खतरनाक हो रही भाई इसकी साउंड। भाई साउंड देख रहे हो आप इसकी, और खतरनाक एग्जॉस्ट लगवा रखे भाई। इसकी आवाज़ खतरनाक भाई, क्या भाई फील आ रही है पूरी इसको चलाने में।